मैं आपको टायर ठीक करने की एक तकनीक सिखाता हूँ। सबसे पहले प्लास्ट का इस्तेमाल करके टायर के अंदर फंसी कील को बाहर निकालें। फिर थ्रेडेड ड्रिल का उपयोग करके छेद को बंद करें ताकि हवा ना निकले। अब ड्रिल के ऊपर गोंद लगाएं ताकि छेद के अंदर और बाहर दोनों तरफ अच्छे से गोंद लग जाए। इसके बाद टायर रिपेयर स्ट्रिप को सुई वाले टूल में लगाएं और उस पर भी गोंद लगा दें। अब जल्दी से थ्रेडेड ड्रिल को बाहर निकालें और तुरंत स्ट्रिप वाले टूल को छेद के अंदर डाल दें। थोड़ी देर इंतजार करें और फिर टूल को बाहर खींच लें। स्ट्रिप अंदर ही रह जाएगी। फिर एक छोटे चाकू से बाहर निकले हुए अतिरिक्त रबर को काट दें। इस तरह आपका टायर ठीक हो गया है। क्या आप सीख